आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ। ये मोट वाली कार है, देखिए। और इसका मैं आपको डब्बा भी दिखाऊंगा, सब कुछ दूंगा, इसका मोट भी। पहले हम कार की रोशनी बनाते हैं। देखिए, कार के बिल्कुल ज़बरदस्त मोटर है और ये चार्जिंग वाली है। और ये देखें और अब हम इसका चार्जर भी आपको दिखाते हैं। बिल्कुल बहुत अच्छा चार्जर है। ये देखिए, छोटा है गाड़ी का, ये चाइना से बन के आया है, देखें। और अब हम आपको इसका मोड दिखाते हैं। मोड में आगे पीछे सब कुछ है, मोर भी और उस तरफ मोर। अब हम आप इसको गाड़ी की वर्जन बनाते हैं। देखें, आप इस गाड़ी को आप देखें, इस रंग की आपको गाड़ी मिल सकती है। हमने लिया इस रंग की। और ये है ये मोट, और देखें ये वाला मोट इसके साथ मिलता है। और अब ये गाड़ी दें और गाड़ी इसके साथ मिलती है, देखें। अब हम आपको इसका नीचे वाला सिस्टम दिखाते हैं। इसमें मोट का सिस्टम सब चीज़, मोट में 2 सेल होते हैं। और ये इसका चार्जर है, ये भी चाइना से बन के आया है और इसका चार्जर भी चाइना से बन के आया है। अब हम आपको गाड़ी चलती हुई दिखाएंगे। देखें, अभी ये गाड़ी चल गई है। अब ये देखें, इस गाड़ी का सब कंट्रोल सिस्टम है, देखें। अब हम इसको चला के दिखाएंगे कैसे चल के कैसे बैठ जाती है। देखिए, ये गाड़ी है। अब ये आ गया हमारे पास मोट का सिस्टम, देखें। ये है मोट हमारा, ये देखें, ये सब बटन है। अब हम इसको लेंगे आगे, ये देखेंगे आगे गाड़ी है। हम लेंगे, बैक नहीं जा सकती, थोड़ा सा ऐसे करके, या थक्के वाली जा रहे, फिर आप इसको थोड़ा सा आगे कर लें, देखें। अब आप इसकी नीचे वाली बैंड की और टायर चार्ज दे सकते हैं। और इसको अब हम आपको चार्जिंग लगाना बताएंगे, चार्जिंग कैसे लगती है। अब हम इसका चार्जर उठा लेते हैं। ये है इसका चार्जर, मोटी पिन वाला इसका चार्जर है, देखिए। अब हम इसका चार्जिंग लगाते हैं। देखें, ये चार्जिंग लगी है गाड़ी, इसका नीचे वाला जा वाला हुआ है, देखें। ये चार्जिंग लग गई है। अब चार्जिंग लगा के इसको आपने लेना। अल्लाह हाफिज़। मैं आपको